ચકચારી દિપેન પટેલ હત્યા કેસનો મુખ્ય આરોપી હાર્દિક પ્રજાપતિ કોર્ટમાંથી ફરાર બાદ સુરતમાંથી ઝડપી પાડવામાં આવ્યો છે કોર્ટ કેન્ટેનમાંથી નજર ચૂકવીને ભાગેલો આરોપી કોર્ટના પાછળના દરવાજેથી ફરાર થયો હતો ક્રાઇમ બ્રાન્ચની ટીમે સુરત રેલવે સ્ટેશન પરથી તેને ઝડપી પાડ્યો આરોપીને કોણે નાણાકીય મદદ કરી તે દિશામાં તપાસ શરૂ કરવામાં આવી છે ક્રાઈમ બ્રાન્ચની ટીમે મદદ કરવામાં કોઈની સંડોવણી છે કે નહીં તેની તપાસ પણ શરૂ કરી છે જો કોઈની સંડોવાયેલા સીસીટીવી કે દીے લગાવી ઉસકે ટેકનિકલ ઇન્ટેલિજન્સ છે आ, हमने देखा कि ये यहाँ से जो है पैदल डुमाट की तरफ गया है डोम्ड से इसने कोई व्हीकल जो है इसने यूज़ किया है या तो बस या कोई वो अभी तबाश हमारी चल रही है वहां से ये सूरत के लिए निकला सूरत में इसकी जो है सिस्टर रहती है इसकी बहन वहाँ पे रहती है तो हमें जो है एक इंटेलिजेंस मिला था कि शायद यहाँ से अपनी बहन के पास जाने वाला है तो हमने एक टीम जो है सूरत में भेज दी थी तो वहाँ पे फिर हमने वेट किया तो ये वहाँ पे जब आया तो हमने इसको पकड़ा अभी इसमें इसने कौन सा व्हीकल यूज किया है इसके पास पैसे कहाँ से आए या क्या था वो अभी तपास जो है चल रही है उसके अलावा एक सीपीसी के जो है एक इक्वारी भी है कि इसमें कि कोई निष्कार्जी तो नहीं है तो वो भी तपास अभी चल रही है था। ये 302 का आरोपी था एक तो पेन पटेल मर्डर केस में इसको जो है अरेस्ट किया गया था उसकी जो है अभी प्रोसीडिंग्स जो है कोर्ट में चल रही है इसके और इसके भाई को उसमें अटक किया गया था जिस समय कोर्ट में ले जाया गया इसके...